स्वागत है आपका शुभम हेल्थ केयर चैनल में। आइए जानते हैं खांसी क्या होती है। खांसी हमारे शरीर का नेचुरल डिफेंस है। जब गले या लंग्स फेफड़ों में धूल, धुआं, इन्फेक्शन, बलगम जमा हो जाता है तो बॉडी उसे बाहर निकालने के लिए खांसी करवाती है। खांसी दो प्रकार की होती है, सूखी खांसी, गीली खांसी। सूखी खांसी इसमें बलगम नहीं निकलता है, गले में खुजली होती है। गीली खांसी इसमें बलगम निकलता है, सर्दी या इन्फेक्शन होती है। खांसी होने के कारण ठंड लगना, सर्दी जुकाम, पॉल्यूशन, स्मोकिंग, एलर्जी या इन्फेक्शन। घरेलू उपाय: गर्म पानी पिएं, शहद और अदरक का सेवन करें, भाप लें, ठंडी चीज़ों से बचें। कब डॉक्टर को दिखाएं? अगर खांसी 7 दिन से 10 दिन से ज़्यादा हो रही है तो डॉक्टर को दिखाएं। खून आए तो डॉक्टर को तुरंत दिखाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।